بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض معزز صدر اجلاس اسٹیج پر تشریف فرما تمام علماء کرام اور تمام قابل احترام حاضرین معزز و محترم خواتین اسلام موضوع آپ نے سنا اسلام میں عورت کا مقام لیکن آج کچھ ایسا لگ رہا ہے موضوعات بہت اچھے اچھے تھے لیکن سنجے نگر والوں کے ساتھ جیسے کوئی سنجوگ ہو گیا ہو بہرحال یہ آپ کے امتحان اور آزمائش کی ایک گھڑی ہے سنجے نگر والوں کے ایمان کا اللہ نے امتحان لیا ہے اس لیے جو بھی کچھ آپ کی تعداد ہے آپ خوش ہو جائیے قرآن کہتا ہے وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِ الشَّكُورِ میرے شکر گزار بندے کم ہی ہیں اللہ ہم سب کو اپنے ان شکر گزار بندوں کی فہرست میں داخل فرما دے ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منادی نے آواز لگائی ہے لوگ میدان کارزار میں جانے کے لیے نام درج کرا رہے ہیں اللہ کے رسول میں بھی آیا ہوں میرا نام لکھوانے کے لیے میرا نام بھی درج کر لیجئے اللہ کے رسول پوچھتے ہیں آپ کے ماں باپ زندہ ہیں کہاں امی زندہ ہیں بوڑھی ہیں کہا پھر آپ جائیے اپنے ماں کی خدمت کیجیے فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ قَدَمَيْهَا اس لیے کہ جنت تمہاری اسی ماں کے قدموں کے نیچے تو ایک عورت کا یہ مقام ہے میں سمجھتا ہوں یہ حدیث کسی عورت کے مقام کو سمجھنے کے لیے کافی ہے زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں لیکن ہم اور آپ وراثتی مسلمان ہیں اسلام ہمیں وراثت میں ملا ہے اس لیے ہم کسی عورت کا کسی خاتون کا مقام اگر کمپیریٹیولی سمجھیں موازنہ کرتے ہوئے تب ہمیں شاید عورت کا جو مقام اسلام میں ہے اس کا صحیح اندازہ ہو سکے تو آئیے ہم کچھ موازنہ کرتے ہیں اسلام کو غیروں نے اسلام کے علاوہ غیروں نے عورت کو کیا مقام دیا تھا آپ پرانی تہذیبیں پڑھیں گے یونانی تہذیب جو بہت ہی شہرا رکھتی ہے ترقی یافتہ اس زمانے سے سمجھی جاتی رہی ہے اور آج بھی دعویٰ ہے اس کا یونانی تہذیب میں عورت مرد کی ملکیت مرد کی جائیداد سمجھی جاتی تھی یعنی دوسرے لفظوں میں مرد اپنی اس عورت کو جس طرح سے چاہتا رکھتا جہاں چاہتا بیچتا جہاں چاہتا لے جاتا جو کام چاہتا کرواتا کیوں اس لیے کہ جائیداد ہے مرد کی وہ ملکیت ہے اس کی وراثت ہے رومن تہذیب اس کا آپ مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عورت ایک کھلونا تھی عورت کھیل اور کود کا ایک سامان تھی رومن تہذیب کے اندر رومیوں نے اس کو سر راہ اس عورت کو نچوایا ہے ان کے یہاں فلورا نامی ایک کھیل مشہور ہے جانتے ہیں فلورا نامی کیا کھیل ہے وہ کھیل یہ ہے جس کے تماشائی مرد ہوا کرتے تھے کہ عورت برہنہ ہو کر آدم زاد یہ عورت بالکل برہنہ ہو کر بے لباس ہو کر کسی سڑک اور کسی روڈ پر دوڑے گی اور تماشا دیکھنے والے یہ مرد لطف اندوز ہوں گے اور کسی چوراہے پر پسینے میں شرابور یہ عورت برہنہ ہو کر نہائے گی
رومن تہذیب ہی کہتی ہے. چنانچہ رومن تہذیب کے زوال کا یہی سبب تھا کہ اس نے عورت کو صرف لطف اندوزی کا، خواہشات کی تکمیل کا ایک ذریعہ سمجھ رکھا تھا اس نے، اور اس کے علاوہ عورت کا اور کچھ مقام نہیں. ایرانی تہذیب میں عورت کا مقام ایک لوڑی کا تھا، عورت ایک لوڑی تصور کی جاتی تھی. حتیٰ کہ ایرانی تہذیب پرانی اگر آپ پڑھیں تو وہاں نہ ماں بہن میں کوئی تمیز، نہ بھتیجی اور بھانجی کا کوئی فرق، نہ خالہ اور پھوپھی میں کوئی امتیاز، ہر ایک سے رشتہ جائز. ایرانی تہذیب. آپ اگر مصری قدیم تہذیب کو پڑھیں گے تو مصری قدیم تہذیب کہتی ہے کہ بھائی اور بہن میں رشتہ جائز، حتیٰ کہ باپ اگر ابھی اپنی کسی بیٹی پر فریفتہ ہو گیا اور اگر وہ اس سے نکاح کرنا چاہتا تو بس کوئی عیب کی بات نہیں تھی. قدیم مصری تہذیب بھی کہتی ہے. یہ ان تہذیبوں کے اندر ایک عورت کا مقام تھا. آج یورپین تہذیب جس نے کبھی ایک اجتماع، ایک کانفرنس منعقد کی تھی، وہ یورپین تہذیب جس نے آج برائے نام یا اپنے زام کے مطابق اس نے مردوں کے شانہ بشانہ عورتوں کو کھڑا کر دیا ہے کہ یہ مرد کے برابر ہے، اسی یورپین تہذیب نے، یہ ان کا زام ہے، اس نے میٹنگ کیا تھا 586 کے اندر، فرانس میں کانفرنس ہوئی تھی جس کا موضوع تھا کہ عورت انسان ہے یا نہیں. اور اس کانفرنس کے اندر، اس میں شریک ہونے والوں نے جو مقالے پڑھے، جس نتیجے پر وہ پہنچے، اس کا خلاصہ یہ تھا کہ ہاں عورت ایک انسان ہے لیکن وہ مرد کے تابع ہے، وہ جیسا چاہے اس کا استعمال کرے، مرد کی خدمت کے لیے صرف پیدا کیا گیا ہے، ہے وہ انسان. اور اس بات کا چرچا اس وقت کی میڈیا نے اس قدر کیا تھا گویا دنیا یورپ کا کسی عورت ذات کے اوپر سب سے بڑا احسان اگر کسی کا ہو سکتا ہے تو فرانسیسی تہذیب کا، کہ اس نے عورت کو انسان مان لیا. یہ عورت تھی اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی تہذیب نے دوسرے روپ میں، دوسرے چولے میں ہمارے سامنے اس عورت کو پیش کیا ہے. کون سا ایسا بازار ہے، کون سی ایسی دکان ہے، کون سا ایسا فیسٹیول ہے، کون سا ایسا ایگزیبیشن ہے جس میں اس عورت کو برہنہ کر کے ایڈورٹیزمنٹ نہ کرتی ہو یہ یورپین تہذیب اپنا سامان بیچنے کے لیے. کوئی فرق نہیں ہے، چولا دوسرا ہے، کام وہی سب ہے جو پہلے ہو رہا تھا. اور اسی عورت کا حال ہمارے ہندوستان میں بھی نہ اس وقت اچھا تھا، نہ آج کی تہذیب کچھ اچھا کر رہی ہے. آپ جانتے ہیں اس عورت کو آج بھی ہندو سماج کے اندر ورثہ کا حق نہیں ہے، وہ جائیداد کی حقدار نہیں ہے، وہ تعلیم اور تعلم کا حق نہیں رکھتی ہے. اگر فلاں سیکٹ سے اس کا تعلق ہے، فلاں خاص شعبے سے اس کا تعلق ہے، وہ پڑھ نہیں سکتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ عورت ہے. یہی عورت، اس پر ہندوستانی تہذیب نے جو مظالم اٹھائے ہیں اس کی ایک مثال یہ بھی ہے کہ اس عورت کو اس وقت زندگی جینے کا حق بھی نہیں دیا جاتا تھا جب اس کا شوہر مر جاتا. ہندوستانی تہذیب کہتی تھی کہ اگر تمہارا شوہر مر گیا ہے تو اب اسی کی چتا کے ساتھ تم جل جاؤ، تمہیں جینے کا حق نہیں ہے، ستی ہو جاؤ. اور ہوا کرتی تھی. کتنی سیتاؤں کو بھیٹ چڑھایا گیا ہے، کتنی خواتین کو ان کے شوہروں کے ساتھ زندہ جلایا گیا ہے. آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیں، اتہاس آپ کے لیے گواہ ہے. اور ہوا یہ کہ یہ رسم چلی، ہندوستانی تہذیب نے عورتوں پر یہ مظالم ڈھائے، ان نظریات کو لے کر کے انہوں نے پھیلانا شروع کیا، تو انہی میں سے ایک انسان پیدا ہوا، راجہ رام موہن رائے. 1829 کے اندر جب راجہ رام موہن رائے کی بھابھی اپنے شوہر کے ساتھ جلی، راجہ رام موہن رائے کے بھائی کا انتقال ہوا اور ان کی بھابھی کو جو زندہ تھی اسے جینے کا حق چھین لیا گیا، ان کے بھائی کے ساتھ اس کی لاش کو ستی کر دیا گیا، تو وہ چیخ پڑے، یہ کیسا ظلم ہے، یہ کیسی ہندوستانی تہذیب ہے، یہ کیسا ہندو سماج ہے جس نے عورت سے جینے کا حق چھین لیا. اس ہندو سماج کے عظیم مسلح نے آواز اٹھائی، یہ ظلم برداشت کے قابل نہیں، کیسے ہم عورت ذات کو جسے زندگی دی ہے اس کے اپنے نظام کے مطابق اس کے کسی بھگوان نے، وہ کسی شوہر کی چتا کے ساتھ جلے.
उन्होंने आवाज उठाई और बहरहाल एक खास तबका ऐसा उनको मिला जो उनका सपोर्टर बना और एक हद तक ये कानून नाफिज हुआ कि अब फला फला शोबे के ताल्लुक से, फला फला शोबे से ताल्लुक रखने वाली खातून वो सती नहीं होगी। लेकिन आज भी उस तहजीब का असर ये है कि जो खातून अपने शौहर के साथ सती नहीं होती है, नहीं जलती है, उसको क्या न जाने किन किन नामों से याद करती है ये हिंदुस्तानी तहजीब, वो चुड़ियल है, वो फला है, वो फला है कि शौहर के साथ नहीं जली। अरबों का हाल भी बहुत बुरा था। अरब अगर उनके यहां बच्ची की बशारत मिली तो बस चेहरा काला, कैसे मुंह दिखाऊंगा मैं समाज को, क्या मैं मुंह लेकर के जाऊंगा अपने समाज के पास, लोग मुझसे पूछेंगे तो क्या जवाब दूंगा। कुरान करीम ने सूरह नहल सूरत नंबर 16 की आयत नंबर 58-59 में इसका जिक्र किया है, वइदा बुशरा अहदुहुम बिल उन्था ज़ल्ला वजहुहु मुसवद्दन वहुवा कज़ीम, कि जब किसी भी अरब तहजीब के अंदर जीने वाले इंसान को खुशखबरी मिलती बिल उन्था फीमेल की, मुअन्नस की, बेटी की, बच्ची की, ज़ल्ला वजहुहु मुसवद्दा, तो बस उसका चेहरा काला पड़ जाता, वहुवा कज़ीम, और वो घूंट रहा होता अपने गुस्से को, मैं क्या करूं, क्यों बस तो चल नहीं रहा, मैं क्या कर सकता हूं, इस फीमेल को मेल नहीं बना सकता, इस मुअन्नस को मुज़क्कर में तब्दील नहीं कर सकता, इस बेटी को मैं बेटे का होलिया नहीं पहना सकता, वहुवा कज़ीम, गुस्सा पी रहा होता वो, क्या करूं मैं, मेरा बस नहीं चलता है। ये तवारा मिनल कौम, अपने कौम से छुप छुपा कर गली कूचों से वो गुजर रहा होता था, अगर किसी से मुलाकात हुई मैं क्या जवाब दूंगा, बेटी पैदा हो गई, मिन सुई मा बुशरा बिही अयुमसिकुहु अला हून अम यदुस्सुहु फित्तुराब, वो ये सोच रहा होता था क्या करूं, क्या इसे मैं अपनी तमाम तर जिल्लत बर्दाश्त करते हुए मैं जिंदा रहने दूं, अम यदुस्सुहु फित्तुराब, या ले जाकर के इसे दफन कर दूं। कुरान कहता है अला सा मा यहकुमून, कितना बुरा फैसला था जो वो कर रहे थे। और हुआ ये, अरब में मुख्तलिफ कबीलों ने अपने यहाँ पैदा होने वाली बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया, दफन कर दिया, कुओं में डाल दिया, बच्ची चिल्ला रही है या अबती कद कतलतनी, या अबती कद कतलतनी, अब्बू जान आपने मुझे ओदे में कुएं में डाला, मुझे आपने कत्ल कर दिया, मार दिया, ए अब्बू जान आपने मुझे दफन कर दिया। लेकिन उस वक्त का वो इंसान दरिंदा सिफत इंसान, उसे औरत पर रहम नहीं आया, बेटी पर वो रहम नहीं खाया, दफन करके चला आया, कुएं में डाल करके वापस हो गया। कुरान ने وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, पूछा जाएगा किस जुर्म की वजह से इसे दफन किया गया, किस जुर्म की वजह से इसे दफनाया गया था, अल्लाह सवाल करेगा। ये आयत बहुत लंबे किस्से को उभार रही है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता। ये अरबों का हाल था, ये औरत थी उस जमाने की, ये औरत थी उन तहजीबों के अंदर जहां कहीं उसको मिलके समझा जाता था, कहीं उसको नंगा नाच नचाया जाता था, कहीं उसको जीने का हक नहीं दिया जाता था, कहीं उसको दफन कर दिया जाता था, कहीं बिला इम्तियाज उससे शादियां की जाती थी, ना माँ और बहन का फर्क, ना भांजी और भतीजी का फर्क, ना फूफी और खाला का फर्क, हर एक से अपनी ख्वाहिशात की तकमील होती थी। इस्लाम जब आया, कुरान जब नाजिल हुआ, तो उसने औरत को क्या मकाम दिया, अब आप अच्छी तरह समझिए आपको औरत का मकाम किस मुहतरम और मुकर्रम मकाम से नवाजा है इस्लाम ने, उसे समझिए। इस्लाम ने वो बेटी जिसके पैदा होने पर लोग मनहूस समझे जाते थे, उसके बारे में कहा ये बशारत तुम्हारे लिए भाई से खैर बरकत है, बेटी पैदा हुई है, खुश हो जाए इंसान। क्यों? वो बेटी जिसको अरब के लोग नहुसत का सबब समझते थे, बाई से आर समझते थे, दफन कर दिया करते थे। लेकिन एक इल्म की बात बताऊं जानकारी के लिए, कुरैश का कबीला इस आयब से पाक था, वो बेटियों को जिंदा दफन नहीं करता, कुरैश के कबीले में इल्लत नहीं थी। बहरहाल इस्लाम आया तो उसने खुशखबरी सुनाई, अगर बेटी होती है तो खुश हो जाए इंसान, ये बाई से खैर बरकत है, ये बरकत लेकर आई है, ये तेरे लिए निजात की जमानत है, निजात का जरिया है, जन्नत में जाने का सोर्स है। आप एक रिवायत सुनिए, आमतौर से वो रिवायत सुनाई जाती है जिसमें दो बेटियों का तस्करा, एक बेटी की बात भी हाफिज इब्ने हजर ने अपनी किताब फतुल बारी जिल्द नंबर 10 सफा नंबर 468 पर नकल किया है, मन कान लहू इब्नतुन फअद्दबहा फअहसन तादीबहा,
وغذاها فأحسن غذاءها وأسبغ عليها من النعمة التي أسبغ الله عليه كانت له ميسرة وميمنة من النار إلى الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. روایت کو سن لیجئے، ایک بیٹی بھی اگر آپ کے یہاں پیدا ہوئی تو بشارت ہے، کیوں؟ اس کی پیدائش آپ کے لیے باعث خیر و برکت ہے، جس کے پاس ایک بیٹی ہو اور اس کو وہ اچھی طرح ادب سکھائے، تعلیم و تربیت دے، وَغَزَّاهَا فَأَحْسَنَ غِذَاءَهَا، اچھی طرح اسے کھلائے پلائے جو کچھ کھا رہا ہے، وَأَسْبَغَ عَلَيْهَا مِنَ النِّعْمَةِ الَّتِي أَسْبَغَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اور وہ نعمتیں جو اللہ نے اس کو دے رکھی ہیں وہ اپنے بیٹی کے لیے اس کو بھی نچھاور کر دے، تو یہ بیٹی کانت لہو میمنتن و میسرتن من النار الی الجنہ، قیامت کے دن وہ جہنم کے راستے پر دائیں بائیں ادھر ادھر سے روک بن کر کے کھڑی ہو جائے گی اور کہے گی اللہ جنت کی طرف لے چل، میرے والدین ہیں انہوں نے میری پرورش کی ہے، دائیں اور بائیں وہ گھوم رہی ہوگی اللہ جنت کی طرف لے چل، کانت لہو میمنتن و میسرتن من النار الی الجنہ، ایک بیٹی پر، اور اگر دو ہو گئی خوش ہو جائیے. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ حدیث نمبر 6659، اللہ کے رسول فرماتے ہیں من عالا جاریتین حتی تبلغا جاء یوم القیامت انا وہو کہاتین وضم بین اسبعی، جو شخص دو بچیاں پالے اور دو بیٹیوں کی پرورش کر لے، ان کو پڑھا لکھا لے، ان کو اچھی تربیت دے لے، یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں، شادی بیاہ کر دے، اچھے رشتے میں ان کو جوڑ دے، جاء یوم القیامت انا وہو کہاتین، دو بشارتیں، قیامت کے دن جب وہ آئے گا تو وہ اور میرے درمیان اس طرح کا فاصلہ ہوگا، میں اور وہ اللہ کے رسول کہتے ہیں ایسے ہوں گے جیسے دونوں انگلیاں پھر اپنے قریب کیا، ذمہ بین اسبعائی، یہ حدیث بتاتی ہے ایک طرف وہ دونوں بیٹیاں جنت میں لے جانے کا سبب صرف یہی نہیں، دوسری بشارت ہے اے انسان جس نے دو بیٹیوں کی پرورش کی ہے، تو نے اگر اس دنیا کی زندگی میں اپنے نبی کا دیدار نہیں کیا تھا، تیری آنکھیں ترس رہی تھیں، تو نے نبی کو نہیں دیکھا تھا، آج اس جنت میں نبی کی صحبت تجھے مل رہی ہے، تو نے دو بیٹیوں کی پرورش کی تھی، نبی کا دیدار کر لے، نبی کی صحبت سے فیض یاب ہو جا، نبی سے ہم کلام ہو جا، دو بیٹیاں تجھے ملی تھی، یہ مقام ہے جو اسلام نے اس بیٹی کو عطا کیا جس کو زندہ دفن کیا جاتا، اور اگر یہی بیٹی بیوی بن کر بہو بن کر جاتی ہے تو اس کا بھی مقام ہے، وہ جس کو اس وجہ سے لوگ زندہ درغور کرتے تھے، میں کیسے داماد بناؤں گا، کیسے میری انا یہ گوارا کرے گی میں بیٹی کسی کے ہاتھ میں دوں، میرا داماد بنے، وہ بیوی، وہ عورت اگر بیوی بن کر جاتی ہے، قرآن نے کہا وہ تمہارے لیے باعث حفاظت ہے، جس گھر میں یہ بہو یا بیوی بن کر کے گئی ہے اس کے لیے باعث حفاظت ہے، کیا دلیل ہے؟ قرآن نے سورہ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 187 میں کہا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، بہت پیاری تعبیر ہے، آپ پڑھیے اور پڑھتے رہیے، خوشبو محسوس کرتے رہیے، جب جب یہ جملہ پڑھیں گے، بات اتنی بڑی اللہ رب العالمین نے اس جملے میں، اس پیرائے میں کہہ دی، ہن لباس لکم، یہ عورتیں اے مردو تمہارا لباس، وانتم لباس لہن، اور تم ان کا لباس ہو، میرے دوستو لباس آپ کی حفاظت کرتا ہے، آپ کے اندر خلقی طور پر جو پیدائشی طور پر جو عیوب ہیں ایک طرف ان کو چھپاتا ہے، آپ کے شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، ایک فائدہ یہ، لیکن صرف یہی نہیں، لباس ہیں یہ عورتیں تمہارے لیے، مطلب یہ لباس تم کو اگر شدید گرمی ہے تو دھوپ کی تمازت سے بچاتا ہے، اگر کڑاکے کی ٹھنڈی ہے تو اس ٹھنڈے کڑاکے کی ٹھنڈی سے تمہاری حفاظت کرتا ہے، یہی لباس اگر برسات میں تم پہن رہے ہو تو بارش کی مار سے تم کو بچاتا ہے، حفاظت کا سامان ہے یہ عورتیں، اے مردو تمہارے لیے حفاظت کا سامان ہے اور تم ان کے لیے حفاظت کا سامان ہو، تم اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرو ان کے ساتھ رہ کر کے، اور یہ تمہارے عزت و آبرو کی حفاظت کریں تمہارے ساتھ مل کر، کتنا عظیم جملہ قرآن نے کہا ہے، ایسا حسین جملہ جو کسی میاں بیوی کے رشتے کو بیان کرتا ہو، جو کسی رشتے نکاح کے بندھن کے تقدس کو بیان کرتا ہو، کسی دھرم کی کتاب میں نہیں ہے، جو اسلام نے پیش کیا، لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ خاتون جس کو لطف اندوزی کا صرف ایک ذریعہ، خواہشات کی تکمیل کا ایک ذریعہ سمجھا جاتا تھا، اس نے کہا یہ تمہارا لباس ہے، باعث حفاظت ہے، پہنو، اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرو،
और अगर यही खातून माँ बन गई तो फिर क्या कहने, माँ के मकाम का क्या कहना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मकाम कुरान ने दिया है, इस्लाम ने दिया है, हदीस रसूल ने दिया है, कुर्बान जाइए। किसी भी धर्म, कुरान का ये चैलेंज है, इस्लाम का ये चैलेंज है, कोई भी धर्म इस जमीन पर जो बर्पा हुआ, ऐसा मकाम उसने औरत को नहीं दिया है माँ की शक्ल में। क्या मकाम दिया है? एक साहबी अल्लाह के रसूल के पास आते हैं, कहते हैं अल्लाह के रसूल, मेरा बाप मुझे बुलाए, मेरी माँ मुझे आवाज दे, मैं किसकी सुनूं? मेरे हुस्ने सुलूक का मुस्तहिक कौन है? कहा माँ की सुनो। फिर अगर दोनों आवाज दे कहाँ जाऊं? कहा फिर माँ की सुनो। और अगर फिर तीसरी बार आवाज आ रही है बाप की तरफ से भी, माँ की तरफ से भी, अल्लाह के रसूल मेरे हुस्ने सुलूक का मुस्तहिक कौन है जरा बता दीजिए। कहा फिर माँ की सुनो। चौथी बार अल्लाह के रसूल, कहा ठीक है बाप के पास जाओ, माँ का ये मकाम है। तीन बार माँ की सुनो अगर एक साथ आवाज आ रही है, और फिर बाप की तरफ जाओ। क्या ये मकाम किसी धर्म ने दिया है? कोई दावा कर सकता है? नहीं, और हरगिज नहीं। ये इस्लाम है जिसने किसी खातून को माँ की शक्ल में ये मकाम दिया और फिर कहा कि जाओ अपनी माँ की खिदमत करो, ये तुम्हारे लिए जन्नत है, उसके कदमों के नीचे जन्नत है। ये नसई की रवायत है जो सही है। दूसरी रवायत जो अलजन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात बयान की जाती है, ये रवायत इन अल्फाज के साथ ज़ईफ़ है, लेकिन नसई की जो दूसरी रवायत सहाबी से मुतल्लिक़ है वो सही है। ये है खातून का मकाम। अब सवाल ये है कि जिस इस्लाम ने ये मकाम दिया है, क्या बगैर किसी जिम्मेदारी के? आप देखें आपके यहाँ MLA MPs के बहुत सारे इंतखाबात होते हैं, आपके यहाँ अभी सूबाई जमीयत का इंतखाब हुआ है, बहुत सारे लोगों को आपने चुना है, मकाम दिया है आपने, इस मकाम पर जिम्मेदारियां हैं। वो जिम्मेदारियां अल्हम्दुलिल्लाह लोग निभा रहे हैं, आपकी दावत पर पहुंच रहे हैं, आपकी जरूरतों को सुन रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। और तो ख्वातीन, अगर आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है तो आप सुन लो, अगर आपको इस्लाम ने ये मकाम दिया है तो आपको जिम्मेदार बनाया है। जब जब जिम्मेदारियां रही हैं तो उनकी अदायगी पर मकाम तय हुआ है, और जिस कदर जिसने जिम्मेदारी निभाई है उसको उस कदर ऊंचा मकाम दिया गया है, चाहे वो बेटी की शक्ल में हो, चाहे वो बीवी की शक्ल में हो, चाहे वो माँ की शक्ल में हो, हर एक की अपनी अपनी जिम्मेदारी है और उसे निभाना चाहिए। इस्लाह माशरा की जिम्मेदारी जिस तरह मर्दों की है, औरतों को भी उसे अंजाम देना चाहिए। और अगर वो अपनी इस जिम्मेदारी को समझकर इस्लाह माशरा के कामों में मर्दों की तरह हिस्सा लेने लगें, अपने दायरे कार में रहते हुए जो इस्लाम ने उनके लिए मुंतखब फरमाया है, हिजाब और निकाब की पाबंदी करते हुए वो खवातीन के अंदर इस्लाह माशरा का काम शुरू कर दें, तो मर्दों का काम बहुत आसान। इस जिम्मेदारी को समझिए, ये मैंने हदीस रसूल ने आपको जिम्मेदारी दी है। अब सुनिए, सही बुखारी किताबुल जमुआ, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रायतिही, तुम सब के सब जिम्मेदार हो और तुमसे अपनी रियाया के बारे में सवाल किया जाएगा। अल इमाम राइन व हुवा मसूलुन अन रायतिही, इमाम वक्त जिम्मेदार है अपनी रियाया का, उसे उसके बारे में पूछा जाएगा। वो चाहे इमाम मस्जिद हो, चाहे इमाम हल्का हो, चाहे इमाम स्टेट हो, अलग अलग लेवल्स हैं। आपके अमीर साहब को भी आप इमाम कह सकते हैं। हर इमाम से उसकी रियाया के बारे में पूछा जाएगा, जो भी उसका हलका है, जहां तक उसकी रियाया है, उसकी जरूरतों के बारे में कहां तक उन्होंने पूरा किया। और इसी हदीस में आखिर में है, वल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा व मसूलतुन अन रईयतिहा, और औरत जिम्मेदार है अपने शौहर के घर के बारे में, उससे उसकी रियाया के बारे में पूछा जाएगा। अपने शौहर के घर में रहते हुए शौहर के बाल बच्चों से मुताल्लिक, अपनी इज्जत व आबरू से मुताल्लिक, शौहर की जायदाद व प्रॉपर्टी से मुताल्लिक, वो जिम्मेदार है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका दायरे कार ये घर की चार दीवारी मुकर्रर फरमाई है और कहा है वकर्न फी बुयूतिकुन्ना, अपने इन घरों में रहते हुए इन्हें मुजयन करो, अपनी जिम्मेदारियों को निभाओ। क्या है जिम्मेदारी? क्या है सबसे बड़ी जिम्मेदारी? तरबियत औलाद। साबिका खवातीन ने पुराने जमाने में उन्होंने अपनी जिम्मेदारियों को समझा, उसे निभाया। क्या दलील है? एक वाक़ तबकात इब्ने साद का है, नंबर 8, सफ़ा नंबर 425। अल्लामा इब्ने साद ने लिखा है उम्मे सुलेम रजी अल्लाह अन्हा के बारे में, उनके बेटे के बारे में, उनके शौहर के बारे में। उम्मे सुलेम ये वो खातून सहाबिया हैं जो हजरत अनस की माँ हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मबऊस हुए इस्लाम
आया तो अभी तक जहालत थी अरब में, जमाने जाहिलियत की जिंदगी लोग जी रहे थे, उम्मे सुलेम भी वही जिंदगी जी रही थी। लेकिन नबी ने नबूवत का ऐलान फरमाया, ये आवाज उम्मे सुलेम के कानों तक पहुंची, ईमान ले आई। वो इंसान झूठा कैसे हो सकता है जिसने बचपन से आज तक अपनी जबान से एक झूठा दाना किया हो? इतना बड़ा झूठ वो कैसे बोल सकता है कि मैं नबी हूं, हालांकि वो नबी नहीं, यकीनन वो नबी और रसूल है, मैं ईमान लाती हूं उसके ऊपर, ईमान लाई। उनके बेटे अनस हैं जिनके बाप है मालिक बिन नजर। अनस अभी छोटे हैं, नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, शऊर नहीं है हक और बातिल का, सच और झूठ का, लेकिन बस माँ है उसको इस्लाम और ईमान की दौलत मिली, वो चाहती है मेरे बेटे को मिल जाए। खवातीन इस बात को अच्छी तरह सुनिए, अनस को बिठाती हैं, बेटे बोलते हो ना अल्लाह अल्लाह, बोलते हो अम्मी और अब्बू, बोलो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। बेटे बोलो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। तलकीन करती नन्हे मुन्ने अनस को, जिस पर अभी कोई चीज फर्ज नहीं है, बेटे बोलो इस्लाम में ले आई हूं। अच्छा, इत्तेफाक ये है कि जब ये इस्लाम लाती हैं तो इनके शौहर मालिक बिन नजर कहीं गए हुए थे, सफर पर थे, वापस आते हैं और कहते हैं, क्या किया तूने, आशा बहुती बददीन बन गई है, तो लादीनियत तुम में आ गई है। वो जवाब देती हैं बड़े ही अदब के साथ, मां सबू तू वलाकिन आमंतु बिहाजर रजुल, मैं बद्दीन नहीं बनी बल्कि मैं इस आदमी पर ईमान ले आई हूं जो हमेशा सच बोलता रहा है, आज मैं झूठा कैसे बोलूं, आज झूठा मैं कैसे कह सकती हूँ उसको, मैं उस पर ईमान लाई। और फिर अपने शौहरी के सामने वो तलकीन करती हैं अनस को, कहती हैं बेटे पढ़ो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। बेटा पढ़ लेता है, तौहीद का इकरार कर लेता है, नबी की नबूवत का इकरार कर लेता है। मालिक बिन नजर और गुस्सा होते हैं, ला तुफ्सिदी अलैया इब्नी, देख मेरे बेटे को कम से कम खराब ना कर, क्या कर रही है तू, बददीन तू खुद हो गई, मेरे बेटे को भी बददीन बना रही। खवातीन सुनिए, जवाब देती हैं बड़े अदब के साथ, इन्नी ला उफ्सिदु इब्नक, मैं बिल्कुल बच्चे को खराब नहीं कर रही, मैं खराब नहीं कर रही, और खामोश हो गई। इस्लाम लाया बच्चा, इस्लाम लाई खुद। वो ख्वातीन जो ये बहाने पेश करती हैं, मेरे शौहर को पसंद था कॉन्वेंट में पढ़ाना, मेरे शौहर को पसंद था किसी और स्कूल में पढ़ाना, इसलिए मैं दीनी तालीम नहीं दिला सकी, मैं मजबूर थी, उन ख्वातीन के लिए ये उज़्र लंग है। सुनो, उम्मे सुलेम के शौहर मालिक बिन नजर जो काफिर हैं, उनके सामने वो खुद इस्लाम लाती हैं, इस्लाम उन्हें मिलता है, अपने बेटे को पेश करती हैं, उनके शौहर नाराज होते हैं इस नाराजगी के बावजूद, चूंकि वो समझ चुकी होती हैं ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, जहां अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो वहां किसी और की बात हम नहीं मान सकते, वो शौहर ही क्यों ना हो। खवातीन के लिए दरस इबरत है, ये नसीहत है, ये जो ये उज्र पेश करती हैं, मेरे शौहर ने ऐसा नहीं किया इसलिए मैं नहीं कर सकी, मेरे शौहर ने दीनी तालीम नहीं दिला इसलिए मैं नहीं दिला सकी, मेरे शौहर ने ऐसा इंतजाम नहीं किया इसलिए मैं नहीं कर सकी। आप तैयार हो जाओ, आपको अल्लाह ने शऊर दिया है तौहीद का, ईमान का, रिसालत का, नबूवत का, इस बारे में आप जानती हो, आप शौहर को बताओ और देखो किस तरह वो तुम्हारे फेवर में आते हैं। शर्त यह है तुम जबान खोलो, अदब के साथ उनसे बातें करो और देखो देखो तुम्हारा बेटा शरीयत इस्लाम की तालीम से किस कदर आरास्ता होता है। और फिर अपने शौहर की तरफ मुतवज्जे होती है, कहती हैं अरे मेरे शौहर नामदार, मैं इस्लाम लाई, मेरा बेटा इस्लाम ले आया है, मैं चाहती हूँ ये दौलत आपको भी मिले। मालिक बिन नजर हैं कि गुस्सा हो गए, निकल पड़े घर से, सफर कर दिया यमन का, यमन चले गए भाग कर, गुस्सा हो गए। और यमन ही में वह हलाका होनाक, वहीं पर उनकी मौत आई, वहीं वो हलाक हो गए कुफर पर, बातिल पर, इल्हाद पर, दहरियत पर, उन्हें इस्लाम की तौफीक नहीं मिली। गोया अनस बिन मालिक जो हम पढ़ते हैं ना, अनस मुसलमान, उनके उनके अब्बू मालिक बिन नजर ये गैर मुस्लिम मरे। ये उम्मे सुलेम का वाकया है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, एक और वाकया सुन लीजिए, तबकात इब्ने साद जिल्द नंबर 8 सफा नंबर 72 का। आज हमारे माशरे में गुरियानियत आम है, माँ है किसी तरह शर्म और हया करते हुए, चूंकि उसकी उम्र हो चुकी है इसलिए अब वो अपने आप को छुपा कर चल रही है, लेकिन वहीं बाजार में ले जाते हुए उसकी बेटी है, उसकी बहू है जो जवान है, जिनकी रगों में जवानी का खून दौड़ रहा है,
वो माँ खुद तो हिजाब में है लेकिन जवान बेटी को बाजार ले जा रही है कपड़ा खरीदवाने के लिए, वो जवान बेटी नए रंग और रूप में निकल रही है, जहां एक तरफ उसके आस्तीन खुले हुए हैं, दूसरी तरफ उसका गरीबान नजर आ रहा है और तीसरी तरफ वो सारे नशीबो फराज जाहिर है उसके कपड़े की चुस्ती की वजह से जो इस्लाम में मना है। माँ है बाहिजाब, बेटी है बिला हिजाब, किसकी जिम्मेदारी? माओ तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुमने उनको ये छूट दी है, तुमने उनको इस्लामी तालीम नहीं दिलाया है, उन पर हावी तुम नहीं हुए, कौन समझाएगा? तुम्हारी जिम्मेदारी। आइए एक वाकया सुनाऊं मैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और उनकी भतीजी हजरत हफ्सा का है। ये रिवायत अलकमा बिन अबू अलकमा की वालिदा बयान करते हैं। अलकमा बिन अबू अलकमा कहते हैं, मेरी वालिदा कहते हैं, रायतु हफ्सा बिन्त अब्दुर्रहमान इब्ने बकर व अलैहा खिमारुन रकीक, मैंने देखा कि अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, अबू बकर के बेटे अब्दुर्रहमान, अब्दुर्रहमान की बेटी हफ्सा यानी अबू बकर की पोती, ये आती हैं आयशा रजी अल्लाह अन्हा के पास। वो अलैहा खिमारुन रकीक, और उनके पास एक बारीक दुपट्टा है जो ओढ़े हुए हैं, वो बहुत बारीक दुपट्टा, यशुफ अन जैबिहा, जिससे उनका गरीबान झलक रहा है, दिख रहा है, पर्दे की चीजें दिख रही हैं। हजरत आयशा गुस्सा हो गई, देखा, सिर्फ देखा, घर में आती हैं, उनका दुपट्टा पकड़ती हैं, फशक्कत हो चीर देती हैं। सिर्फ चीर नहीं देती हैं, जरा देखिए किस तरह तबलीग की जाती है, दावत दी जाती है, किस तरह इसलाह की जाती है। ख्वातीन सुनिए, हजरत आयशा अपनी भतीजी का दुपट्टा चीर देती हैं, जो बारीक था, जिसे उनका तन दिख रहा था, झलक रहा था उनका गरीबान, और फिर क्या करते हैं, वह कसतहा खिमारन कसीफा, दूसरा दुपट्टा जो बहुत ही मोटा दबीज था उसको मंगाया और कहा इसको ओढ़ लो। ए हफ्सा, ए मेरी भतीजी, तुझे पता नहीं अमा तआलमीन मा قال الله في سورة النور, سورة النور में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया है? हफ्सा तुझे पता नहीं? खाने रसूल में जिंदगी गुजारने वाली, काशाने रसूल की खातून, और तुम्हें पता नहीं क्या कहा अल्लाह ने? सुन, قل وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن। اے نبی, مومن عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے زیب و زینت کو نکھار کر کے مت چلیں, اپنے ہاں مگر جو کچھ ظاہر ہو جائے, کبھی ہوا چلنے کی وجہ سے, کبھی کسی اور وجہ سے, تو اللہ معاف فرمائے گا۔ اخیر میں جو بات ہے وہ قابل غور ہے, وليضربن بخمورهن على جيوبهن, और इन मोमिना औरतों को चाहिए कि अपना पल्लू, अपना दुपट्टा अच्छी तरह से अपने गरीबान पे डाल लें ताकि कुछ ना दिखे, हिजाब कर लें। तुम ये बारीक दुपट्टा पहन कर आई हो, क्या क्या गुल खिला रही हो, क्या तालीम तुमने ली है? ये मोटा दुपट्टा पहन, ये मोटा दुपट्टा लो, इसे पहनो, आज के बाद से ऐसा बारीक दुपट्टा मत पहनना। क्या हमारे माशरे की खवातीन तैयार हैं? हमारे माशरे के नौजवान तैयार हैं कि वो अपने घर में आने वाली किसी बीवी को या अपने घर से रुखसत करने वाली किसी बहन को वो ये तलकीन करेंगे, बहन देख आयशा की ये तालीम जो नबी की तालीम थी, जो इस्लाम की तालीम थी, अपने साथ लेकर जा। अगर ऐसा होगा तो हमारा मुआशरा चहकता फूलता फलता, अमन शांति के गुण गाता हुआ नजर आएगा। इस तरह से बेशुमार वाकयात हैं, किस तरह से खवातीन ने इस्लाह की छोटी छोटी चीजों पर रोका है अपने घर की खवातीन को, इसलिए कि वो शऊर रखती थी, वो इल्म रखती थी, उनकी जिम्मेदारी थी नसीहत करना, क्योंकि दीन खैरखाही का नाम है, और इससे बड़ी खैरखाही क्या हो सकती है कि गलत काम पर रोको, अच्छे काम का हुक्म दो। एक और वाकया सुन लीजिए, फिर मैं अपनी तकरीर खत्म करता हूँ, क्योंकि दूसरे लोग भी हैं जो इंशाल्लाह आपके सामने खिताब फरमाएंगे। ये वाकया उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा का है, जो हाफिज इब्न अब्दुल बर ने अपनी किताब अल इस्तियाब फी मारिफत अल असहाब जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 1359, अल इस्तियाब बहुत मशहूर किताब है, सवाने हयात की किताब है। उम्मे सलमा का वाकया ये है कि एक खातून, ताबई खातून उनके घर में थी, उम्मे हुसैन। वो कहती हैं कि एक बार मैं उम्मे हुसैन के घर में थी और कुछ मांगने वाले आते हैं। सुनिए आज हम मांगने वालों के साथ क्या सलूक करते हैं, लेकिन अजीब जमाना है, आजकल प्रोफेशनल मांगने वाले लोग बन गए हैं, लखपति करोड़पति हजारपति होने के बावजूद वो दस्ते सवाल दराज करते हैं। लेकिन बहरहाल
आज भी आप जांच परख सकते हैं जो लोग वाकई मोहताज हैं। देखिए उम्मे सलमा का रवैया और मौकिफ क्या है। उम्मे हुसैन कहती हैं कि उम्मे सलमा के घर में कुछ मांगने वाले आते हैं, कुछ खवातीन भी हैं, मर्द भी हैं, बार बार मांग रहे हैं, इसरार कर रहे हैं, दीजिए कुछ नवाजिए, और मैं हूं कि गुस्सा हो गई। उम्मे हुसैन ताबई खातून ने उन्होंने उम्मे सलमा को देखा है जो सहाबियां हैं, कहती है मैं गुस्सा हो गई, मैंने कहा उखरुजू अंतुम वखरुजना अंतुन्ना, चली जाओ तुम सब और चले जाओ तुम सब भी, कुछ नहीं दूंगी। बार बार रटे जा रहे हो, दे दो दे दो दे दो, क्या शोर मचा रखा है, चले जाओ तुम सब, चली जाओ तुम सब। उम्मे सलमा सुनती है, उम्मे हुसैन कहती है, उम्मे सलमा फौरन बोल पड़ती है, माँ बिहाजा उमिरना या जारिया, ए लड़की हमें इस बात का हुक्म नहीं दिया गया है कि हम मांगने वालों को झिड़क दें, भगा दें, वाम साइला फला तनर, क्या कहता है कुरान, मांगने वालों को डांट डपट मत पिलाओ, झिड़को मत, रुद्दी कुल्ला वाहिदतिन वलो भी तमरा। अरे कम से कम ये तो कर सकते थे, हमारे घर में बहुत कुछ नहीं है, खजूरे तो है, एक एक खजूर सबके हाथ में रखकर उन्हें वापस कर देते, कितनी अच्छी बात होती। हमें इस बात का नहीं हुक्म दिया गया है कि हम मांगने वालों को झिड़कें, भगा दें, दर बदर कर दें, नहीं, एक एक खजूर कम से कम दो तब लौटाओ। उम्मे सलमा इस्लाह मुआशरा का काम अंजाम देती हैं। ये है ख्वातीन की जिम्मेदारियां, उन्हें चाहिए कि वो मर्दों के साथ साथ जिस तरह मर्द जिम्मेदार है इस्लाह मुआशरा का, भलाई का हुक्म देने का, बुराइयों से रोकने का, बिल्कुल औरत भी अपने उस दायरे कार में रहते हुए ख्वातीन के अंदर इस्लाह माशरा का काम वो अंजाम दे सकती है, और ये उसकी जिम्मेदारी है। अगर उसने अंजाम नहीं दिया तो कल कयामत के दिन उसकी पकड़ हो सकती है। और ख्वातीन ने सिर्फ औरतों की नहीं मर्दों की भी इस्लाह कर ली है, मर्दों की भी इस्लाह कर की है। ये आखिरी वाकया आप सुन लीजिए, मुस्नदुल इमाम शाफई किताबुन निकाह बाबु तरगीब फिज़िवाज हदीस नंबर 31। आखिरी बात है, हजरत हफ्सा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उनके भाई हैं अब्दुल्ला बिन उमर, उमर बिन खत्ताब के बेटे उमर, अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हा बहुत मुत्तबे सुन्नत सहाबी, एक एक सुन्नत पर वो अमल कर रहे होते हैं, बहुत ही जाहिद मुत्तकी इंसान है। हफ्सा रजी अल्लाह अन्हा को पता चलता है मेरे भाई के जोहद व तकवा का आलम यह है कि वो शादी से बेरगबत होते जा रहे हैं, शादी के बारे में नहीं सोच रहे, बालिग हो चुके हैं, जवान हो चुके हैं, शादी से बेरगबती पैदा हो गई है, हालांकि अल्लाह ने उनको अच्छा खासा तंदुरुस्त बनाया है। वो कहती हैं, ऐ भाई अब्दुल्ला, अब्दुल्ला देखो, हफ्सा अपने भाई अब्दुल्ला को नसीहत करती हैं सुन्नत पर अमल करने के लिए। ऐसा नहीं कि वो सुन्नत के तारीफ थे, लेकिन बस उनका वो जोहद तकवा था, वो जरा सा बेरगबती थी, और ऐसा जायज है। अगर कोई आदमी अपने ऊपर कंट्रोल रखता हो और वो शादी ना करे, जिना से अपने आप को बचाता रहे, तो कल कयामत के दिन इंशाअल्लाह वो इसके बारे में उसकी पकड़ नहीं होगी, और अपने आमाल, नेक आमाल की बुनियाद पर जन्नत में जा सकता है। बहुत सारी मिसालें हैं, अल्लामा इब्ने तैमिया ने शादी नहीं की, इमाम बुखारी गैर शादीशुदा थे, इमाम मुस्लिम के बारे में भी इस तरह की बात आती है, और बहुत सारे लोग, अभी मैं उस फहरिस्त में नहीं जाता। अगर कोई अपने ऊपर अच्छी तरह कंट्रोल रखता हो और उसे अंदेशा ना हो इस बुराई में पड़ने का, बगैर शादी शुदा जिंदगी वो गुजार सकता है, लेकिन सुन्नत पर अमल कर ले अगर उसको ताकत है, ये अच्छा है, इंशाल्लाह सवाब पगाएंगे। और बात है मेडिकली कोई प्रॉब्लम है तो ठीक है, डॉक्टर ने आपको मना कर दिया। बहरहाल अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु किसी वजह से बेरगबत थे। हफ्सा कहती हैं, या अखी तज़व्वज फइन वुलिदा लका वलदुन वआशा बादका दअलक, भाईजान आप शादी कर लो, अगर अल्लाह ने आपको बच्चे दे दिए और ये बच्चे आपके बाद भी जिंदा रहे तो बस दालक, कितना बड़ा खैर है, इनके हाथ उठाएंगे, वो आपके लिए दुआएं करते नजर आएंगे, सबके जारिया बन जाएंगे। भाई आप क्यों बेरगबती बरत रहे हो, शादी कर लो। एक बहन है अपने भाई को समझा रही है, कितनी बहनें हैं ख्वातीन अगर आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है, जिनको आपने गलत काम करते हुए देखा है, आपने अपने भाइयों को गलत रिश्तों से अपनी ख्वाहिशात को पूरा करते हुए पाया है, लोगों के साथ गलत किस्म के ताल्लुकात बरतते हुए आपने पाया है, आपने कभी टोका, भाई ये गलत है, शादी से पहले किसी से, किसी को अपना दिल मत दो, शादी से पहले किसी से मत मिलो, शादी से पहले किसी गैर महरम को मत देखो। कितनी बहनें, लेकिन एक हफ्सा है कि अपने भाई को तलकीन कर रही। अल्लाह हमारे माशरे की खवातीन में भी ये शऊर पैदा फरमाए, हमारे माशरे में जो इस वक्त नौजवान जी रहे, अल्लाह उनमें भी ये शऊर पैदा फरमाए कि अपनी जिम्मेदारियों को समझ सकें
और ख्वातीन में भी, ताकि इस्लाह माशरा के काम में ये दोनों फरीक जो माशरे का एक हिस्सा हैं, माशरे की एक गाड़ी के दो पहिए हैं कि जिन दोनों के चले बगैर ये गाड़ी डिसबैलेंस हो जाएगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इन्हें दीन की सही समझ अता फरमाए, और जो कुछ मकाम ए ख्वातीन आपको मिला है, अगर आप इसको बरकरार रखना चाहती हो तो इस्लाह माशरा ये आपके लिए वो काम है जिसके बगैर आप इस मकाम का कोई फ़ायदा नहीं उठा सकती। अल्लाह आपको सही समझ अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم